सलाम नमस्ते सत श्री अकाल। तो कैसे हो किसान भाइयों, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का जो ट्रैक्टर होने वाला है वो है आइसर NC 242 यानी आइसर 242। तो किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर के बारे में आज हम फुल स्पेसिफिकेशन और कुछ तकनीकी जानकारी आपके साथ साझा करेंगे। तो किसान भाइयों, वीडियो को अंत तक बने रहें जिससे आप कोई भी जानकारी मिस न कर पाएँ। तो चलिए किसान भाइयों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो बात करें किसान भाइयों इस ट्रैक्टर की, तो किसान भाइयों इंजन जो है वो 25 HP एक सिलेंडर इंजन है। किसान भाइयों, जो इस इंजन की सीसी जो है वो 1557 सीसी है और 1900 रेटेड RPM है। किसान भाइयों, बात करें इसके एयर फिल्टर की, तो एयर फिल्टर जो है 4 स्टेज ऑयल वाला एयर फिल्टर है। किसान भाइयों, बात करें इसके ट्रांसमिशन की, तो ट्रांसमिशन जो है वो इसमें 8 फॉरवर्ड 2 रिवर्स गियर के साथ ये ट्रैक्टर आता है। किसान भाइयों, बात करें इसके क्लच की, तो क्लच जो है इसमें सिंगल क्लच का ऑप्शन दिया हुआ है, क्योंकि किसान भाइयों ये ट्रैक्टर बहुत ही छोटा है, क्योंकि जो 25 HP कैटेगरी में आता है। किसान भाइयों, बात करें इसके ब्रेक की, तो ब्रेक जो है इसमें OIB यानी ऑयल लिमिटेड ब्रेक और ड्राई ब्रेक दोनों ब्रेकों का ऑप्शन आपको मिलता है। बात करें किसान भाइयों इसके स्टीयरिंग की, तो स्टीयरिंग जो है मैकेनिकल स्टीयरिंग आता है इसमें, और साथ ही इसमें पावर स्टीयरिंग का ऑप्शन भी आपको दिया जाता है। किसान भाइयों, बात करें इसके PTO की, तो PTO जो है वो 1000 RPM निकालती है। जो पावर जो है यानी PTO पावर जो है वो इसकी 21 HP है। किसान भाइयों, बात करें इसके फ्यूल टैंक की, तो फ्यूल टैंक 35 लीटर का है, जो इस ट्रैक्टर के लिए काफ़ी बड़ा माना जाता है, क्योंकि 35 लीटर का मतलब है कि किसान भाइयों ये 1 घंटे में 1 लीटर लेता है। तो 35 घंटे आप इस ट्रैक्टर से लगातार कार्य कर सकते हैं। किसान भाइयों, बात करें इसकी लिफ्ट कैपेसिटी की, तो लिफ्ट कैपेसिटी 900 kg तक का वेट ये ट्रैक्टर उठा लेता है। साथ ही किसान भाइयों, बात करें इसके टायर साइज़ की, तो टायर साइज़ जो है इसके फ्रंट वाले 616 और रियर टायर 12/4/28 का ऑप्शन दिया जाता है। किसान भाइयों, बात करें इस ट्रैक्टर के प्राइस की, तो प्राइस जो है इसका 3,55,000 से लेकर 3,95,000 तक एक्स शोरूम मिल जाता है। किसान भाइयों, प्राइस जो है अलग अलग स्टेट के हिसाब से ऊपर नीचे होता रहता है। किसान भाइयों, वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, जिससे आने वाले हर नए वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। धन्यवाद।